फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, दिस इज द स्ट्रक्चर इंजीनियरिंग पार्ट इंटरव्यू क्वेश्चन पार्ट 3। दोस्तों, हमने फर्स्ट पार्ट 1 में देखा था अबाउट आईएएस कोर्स, व्हाट आर द इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फ्रॉम आईएएस कोर्स, दे कैन आस्क इन इंटरव्यू। एंड इन पार्ट 2 लाइक हमने देखा था कि अबाउट स्ट्रक्चर बिहेवियर लाइक डिफ्लेक्शन, एसएफटी, बीएमडी, दे कैन आस्क क्वेश्चन फ्रॉम दिस बैकग्राउंड्स। तो आपने पार्ट 2 भी देखा होगा, पार्ट 1 भी देखा होगा, और ये रहा पार्ट 3। पार्ट 3 हम लोग देखेंगे अबाउट मटेरियल प्रॉपर्टीज, ओनली दे कैन आस्क क्वेश्चन फ्रॉम थ्री बैकग्राउंड्स। तीन ही पार्ट से स्ट्रक्चर में क्वेश्चन पूछा जाएगा। वो तीन पार्ट क्या क्या है? पहला पार्ट है आईएएस कोड, दूसरा पार्ट क्या है स्ट्रक्चर बिहेवियर, एसएफटी, बीएमडी। अगर पार्ट 2 आपने नहीं देखा हो, पार्ट 1 नहीं देखा, तो प्लीज़ उसको पहले देख लीजिएगा। और तीसरा और लास्ट पार्ट है, लास्ट पार्ट में क्या देखेंगे अबाउट मटेरियल प्रॉपर्टीज। दे कैन डेफिनेटली दे आर गोइंग टू क्वेश्चन आस्क यू क्वेश्चन फ्रॉम द मटेरियल प्रॉपर्टीज। सो कौन कौन से मटेरियल के प्रॉपर्टीज हो सकते हैं, व्हाट एवर मटेरियल प्रॉपर्टी दे कैन आस्क। Definitely they are going to ask you about cements, bricks, sands, aggregate, concrete, these type of properties. यही सब आपसे पूछने वाले। So what type of question they are going to ask you from bricks? So like if we will talk about brick, तो brick में क्या पूछने वाले हैं? Maximum water retention of brick, definitely everyone know maximum water retention of brick what 20%. And suppose they ask the question maximum water retention of stone, so definitely everyone know stone maximum water retention is 5%. Other question, what they can ask about bricks, they can ask about compressive strength. What are the compressive strength of the first class brick? First class brick, everyone know first class brick, what are compressive strength is 105 kg per meter cube. Sorry, 105 kg per centimeter square. Compressive strength is always in centimeter square, okay? And second class brick, they can ask question about second class brick. So everyone knows 70 kg per centimeter square. And other than that, they can ask questions, third class brick compressive strength, that is 30 kg per centimeter square. Otherwise, they can ask a question like fire brick. What they can ask about fire brick compressive strength, that is the maximum 125 kg per centimeter square. Otherwise, they can ask about brick bonds, what type of bonds in the bricks, English bond, Flemish bond, stretcher bond and header bond. Definitely they are going to question, ask the question ki, what is stretcher, what is header, you can see in diagrams, and what is English bond, what is Flemish bond. Other than that, what they can ask about colors, what are your colors of bricks, conventional brick size, everyone know 19x9x9 centimeter about they can. So everything you can prepare about bricks. I'm not going to cover everything about bricks, just I'm going to tell you what type of question they are going to ask you in interview. Next, what they can ask to you, definitely they are going to ask you about M cube, like mixed proportions. Humne last video mein discuss bhi kiya tha about mixed proportion, M5, M10, M15, M20. आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे डायग्राम में भी आप लिख सकते हैं इसके मिक्स प्रोपोर्शन, आप बहुत इजीली रट सकते हैं। मैंने अच्छे से स्टेप बाय स्टेप आपको रटाया भी था। इसके अलावा आप दे कैन आस्क अबाउट रीबार, लाइक रीबार ग्रेड्स। सो एवरीवन नो रीबार ग्रेड कौन कौन से होते हैं, 250, 415, 500 एंड 550। अभी 56 लाइक एफी 600 पर रिसर्च चला, सो डेफिनेटली 600 इज कमिंग सून। सो लाइक वेयर विद यूज विच टाइप ऑफ स्टील, अभी तो अगर मैं जनरली बात करूँ तो अभी जो हम लोग का 250 है, 250 बंद हो चुका है, माइल्ड स्टील जो जिसको प्लेन स्टील बोलते थे ना आप, 6 mm, वो बंद हो चुका है। अभी कौन से मिनिमम स्टील बार कितने का हो गया है, 8 mm का हो गया है। कितने का हो गया है, 8 mm का हो गया है। तो 8 mm के स्टील किसके लिए यूज़ करते हैं, टाइस के लिए और स्टीरअप्स के लिए। आपको लोग सर, ये टाइस और स्टीरअप्स में डिफरेंस क्या है? भाई जो कॉलम में लगाया जाता है, दैट इज़ योर टाइस, ओके, जो वर्टिकल के लिए काम करता है, और जो हॉरिजॉन्टली काम के लिए जाता है उसको क्या बोलते हैं, स्टीरअप्स। क्या बोलते हैं उसको, स्टीरअप्स। जो बीम में लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं आप लोग, स्टीरअप्स, और जो कॉलम में लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं, टाइस। इसका साइज कितना होता है, पहले इसका साइज हम लोग यूज़ करते थे 6 mm, बट अभी ऐसा नहीं है, अभी हम लोग 6 mm नहीं, अभी हम लोग 8 mm मिनिमम यूज़ करते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कॉलम में मिनिमम नंबर आप डाया बार कितने का यूज़ करते हो, 12 mm का, कितने एम एम का, 12 mm का। कई बार ये भी पूछा गया है, मिनिमम परसेंटेज ऑफ स्टील इन कॉलम, सो डेफिनेटली एवरीवन नो 0.8%, और मैक्सिमम कितना होता है, 6%। लेकिन आपको ये नहीं बोलना कि 6% और 0.8%, यू नो व्हाई, क्योंकि आईएएस कोड में नीचे लिखा भी हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि 4% से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, नहीं से वाइब्रेट करने में प्रॉब्लम आती है। सो 4% इज़ द मैक्सिमम, बट एज पर आईएएस कोड यू कैन से 6% एंड मिनिमम इज 0.8%। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आपसे बोला जाएगा सर 415 और 500 में डिफरेंस क्या है, 415, 500, 550 सब ने पढ़ा तो दिया, 450 पढ़ा दिया, बट बताया नहीं कभी कि इनमें डिफरेंस क्या है। तो दोस्तों, आज आपको डिफरेंस पता चलेगा, इनमें डिफरेंस होता है कार्बन परसेंटेज का। किसका डिफरेंस होता है, कार्बन परसेंटेज का।
आपको पहले पता होना चाहिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, स्टील। हमने इसको कभी स्टील बोला, आयरन नहीं बोला। हम आयरन भी बोल सकते हैं ना, जो हमारी बाहर होती है हम उसको आयरन क्यों नहीं बोलते, लोहा क्यों नहीं बोलते? भाई लोहा डिफरेंट होता है। क्या डिफरेंस होता है दोनों में? लोहे में कार्बन का परसेंटेज नहीं होता है। बिफोर 1956 के पहले कोई भी स्टील नहीं था। क्या यूज़ करते थे हम लोग? हम लोग आयरन यूज़ करते थे। बाद में उसमें हमने क्या ऐड किया? कार्बन परसेंटेज। और जब कार्बन परसेंटेज ऐड किया तो किस में कन्वर्ट होगा? वो स्टील में कन्वर्ट हो गया मेरे दोस्त, स्टील में। तो स्टील जो होता है, स्टील मिनिमम परसेंटेज ऑफ स्टील जब रहेगा तो किसके लिए होगा? वो Fe250 होगा। कितना? 0.25 के नीचे। और उसके बाद 0.5% अगर स्टील हमने यूज़ किया, लाइक हमने यूज़ किया है कार्बन, तो हमारा क्या हो गया? Fe250 होगा। और मैक्सिमम कितना यूज़ कर सकते हो स्टील अपने कार्बन, आप ये भी ध्यान रखो। आप बोल दो 10%, ख़त्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि स्टील में अगर 10% कार्बन यूज कर, लाइक आयरन में आपने 10% स्टील का कार्बन यूज़ कर दिया, तो वो क्या हो जाएगा कि वो आयरन में तुरंत दोबारा कन्वर्ट हो जाएगा। सो मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ कार्बन इज 2.5% ओनली। कितना? 2.5। मिनिमम इज 0.25। तो आपको परसेंटेज भी याद रखना है। सो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। तो आप बताओ कि सर कार्बन परसेंटेज का डिफरेंस होता है, कार्बन परसेंटेज के बारे में डिस्कस इसमें हम लोग कैसा ऐसा रहता है, ठीक है? अब उसके बाद क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो मेरे दिमाग में चल रहा है, वो है कंक्रीट। इसके बारे में पूछ सकते हैं कंक्रीट। आप बोलोगे सर कंक्रीट के बारे में क्या क्वेश्चन? भाई कंक्रीट से बहुत क्वेश्चन बनते हैं। कैसे क्वेश्चन? कंक्रीट का प्रोसेस, बैचिंग, मिक्सिंग, ट्रांसपोर्टिंग, लाइक प्लेसिंग के बाद हम लोग क्या करते हैं उस पर क्यूरिंग के बाद 28 डेज से रखते हैं, उसमें क्या आता है? पूरा का पूरा उसमें परसेंटेज आता है। इससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, प्रॉपर्टीज पूछ सकते हैं कंक्रीट से। कौन कौन सी प्रॉपर्टीज होती है? अब आपके दिमाग में आएगा क्या बोला था, स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी। नहीं, दो स्टेट बताओ पहले, उनको समझ में आ जाएगा कि इनका लेवल क्या है। कौन कौन से दो स्टेट? दो स्टेट कौन कौन से होते हैं? कंक्रीट के दो प्रॉपर्टीज होता है, एक होता है प्लास्टिक स्टेट, एक होता है हार्डनेस स्टेट। आप बोलोगे सर ये तो कभी पढ़ा नहीं मैंने। अरे भाई पढ़ा कैसे, थोड़े से डीप में पढ़ो तब जाके पता चलेगा। क्यों? प्लास्टिक स्टेट क्या होता है? प्लास्टिक स्टेट मीन जब वो गीला रहता है, जब उसको उसके शेप को चेंज कर सकते हो। और हार्डनेस स्टेट क्या होता है? जब वो कठोर हो जाए, सख्त, ठीक है? तो सख्त हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो हार्डनेस स्टेट पहुंच जाएगा। और अगर वो नॉर्मल अभी अभी बना हुआ है तो कौन से स्टेट में? वो प्लास्टिक स्टेट में। आप बोलोगे सर प्लास्टिक में कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं, कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ प्लास्टिक की आपसे पूछा जा सकता है, इस पर बहुत ध्यान से रखिएगा। तो प्लास्टिक में सबसे इंपॉर्टेंट होता है वर्केबिलिटी, जिनके बारे में मैंने स्लम टेस्ट बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है। आपको स्लम का वीडियो जरूर देख लेना, उसमें आपको समझ आ जाएगा कि प्लास्टिक स्टेट क्या होता है, उसमें वर्केबिलिटी क्या होता है। वर्केबिलिटी के अलग अलग टाइप्स हैं, उसके 4 टाइप्स हैं लाइक स्लम के, और टाइप्स की वैल्यूज़ हैं, अलग अलग वैल्यूज़ हैं उनके, कौन कौन से वैल्यूज़ हैं उनको आप अच्छे से देख लेना, मैंने बहुत डीप में उसको पढ़ाया है। नेक्स्ट कौन सी उसकी प्रॉपर्टी है? नेक्स्ट उसकी ब्लीडिंग प्रॉपर्टी। ब्लीडिंग देखा होगा आपने, सीमेंट को मतलब मटेरियल कंप्लीट बना रहे हैं तो पानी बाहर आ रहा है, तो क्या है वो? ब्लीडिंग है, ठीक है? तो ब्लीडिंग नहीं आना चाहिए। सेग्रीगेशन, आप बोलोगे सर सेग्रीगेशन क्या होता है? भाई अगर सीमेंट और मटेरियल लाइक सीमेंट सैंड एंड एग्रीगेट को अगर ऊपर से फेंकोगे तो क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा ना यार, मटेरियल है तो वो सेग्रीगेशन हो जाता है उसका, ठीक है? तो आप बोलोगे कितने से ना फेंके कि ना हो, तो 1.5 मीटर के नीचे से फेंको, मतलब आराम से उसको अगर फेंकोगे 1.5 के नीचे अगर फेंकोगे तो कभी भी उसमें सेग्रीगेशन नहीं आएगा। इसलिए हमेशा हम लोग को सीमेंट को जब भी उसको लाइक मटेरियल को जब भी हम लोग जमीन में गिराते हैं 1.5 मीटर के नीचे से गिराते हैं, ठीक है? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। इसके बाद एक प्रॉपर्टी, इसका नाम है हर्स। आप मैं बता सकता हूँ आपने कभी नहीं सुना होगा इस प्रॉपर्टी के बारे में। ये मतलब होता है एस्थेटिक फिनिशिंग। आपने देखा होगा कई लोगों ने घर बना दिया, उनके ऐसे लाइक एक गिट्टी इधर रखी हुई, एक गिट्टी इधर रखी, मतलब देखने में उसका लुक अच्छा दिख ही नहीं रहा है। दैट इज द फिनिशिंग। तो दैट इज द प्रॉपर्टी ऑफ प्लास्टिक स्टेट, दैट इज द प्रॉपर्टी ऑफ प्लास्टिक स्टेट। तो इसके बारे में भी आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लेना, और अगर आप चाहते हो कि इसका मैं थ्योरी का आपको नोट्स भी दे दूँ तो बताइए नीचे कमेंट में, तो आपके लिए नोट्स भी हाजिर होगा। नेक्स्ट जो दूसरा स्टेट है वो कौन सा स्टेट है? वो है हार्डनेस स्टेट। अब हार्डनेस स्टेट थोड़ा समझदार होता है, इसमें कई प्रॉपर्टीज होती हैं। कौन कौन सी? सबसे पहला तो स्ट्रेंथ, आपने सुना होगा ना यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन से कंप्रेसिव स्ट्रेंथ चेक किया, ये सबसे पहला प्रॉपर्टी है। दूसरा कौन सा प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है? भाई क्रीप। क्रीप क्या होता है? स्ट्रक्चर को देखा 10 साल बाद वो उसका जो बीम है वो ऐसे हो गया, परमानेंट डिफॉर्मेशन ऑफ द स्ट्रक्चर इज कॉल्ड क्रीप। तो क्रीप प्रॉपर्टी सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्रीप के बाद क्या आपसे पूछ सकते हैं? क्रीप के बाद आपसे श्रिंकेज के बारे में पूछ सकते हैं, ठीक है? श्रिंकेज क्या होता है? आपने देखा होगा आपके घर में जो कॉलम पड़ा हो क्रैक हो गया होगा, वॉल जो होगा क्रैक हो गया होगा। क्यों? ड्यू टू मॉइस्चर्स, ठीक है? मॉइस्चर्स जो है वॉल्यूम जो है उसका वॉल्यूम अगर श्रिंक हो जाए ड्यू टू मॉइस्चर, दैट इज योर
सही है सर, इसको भी आप अच्छे से याद कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद एक प्रॉपर्टी आपने पढ़ा होगा, आपके घर में पानी गिर रहा है, नीचे की ओर पानी आ रहा है, तो पता है क्या होता है, वो इम्पेरेबिलिटी होता है। वो क्या होता है, इम्पेरेबिलिटी मतलब आपके घर में पानी जो आता है वो नहीं आना चाहिए, कंक्रीट से पानी पास नहीं होना चाहिए, दैट इज व्हाट, दैट इज योर इम्पेरेबिलिटी। तो इसके बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि इम्पेरेबिलिटी क्या होता है, इम्पेरेबिलिटी लाइक कैसे रिड्यूस करेंगे। तो आपने देखा होगा डॉक्टर फिजिट वगैरह यूज़ करते हैं, एस्ट्रेटर कई ढेर सारे यूज़ करते हैं, वो क्या करते हैं, वो इम्पेरेबिलिटी करते हैं, ठीक है। इसके बाद आपने सुना होगा फायर रेजिस्टेंस, आपने घर बनाया और आग लग गई तो क्या मतलब है उस घर का, ठीक है, तो उसका फायर रेजिस्टेंस हमें चेक करना पड़ता है। आपको पता है बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक से थोड़ा सा ऐड करके बताता हूँ, वो ये है कि जब हम लोग स्लैब की थिकनेस रखते हैं तो कितनी थिकनेस रखते हैं, 150, 125, इसके नीचे क्यों नहीं रखते। इसका सबसे मेन रीज़न आपको पता है क्या, आप बोलोगे डिफ्लेक्शन, नहीं यार डिफ्लेक्शन तो हम कंट्रोल कर सकते हैं स्टील का बार का साइज बता के, इसका मेन रीज़न होता है फायर रेजिस्टेंस। अगर उसमें हम लोग कवर प्रॉपर नहीं प्रोवाइड करेंगे और स्लैब बहुत पतली कर देंगे तो क्या होगा कि उसमें जैसे ही आग लगेगी तुरंत क्या होगा, वो हीट होने लगेगा, उसमें फायर रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम आ जाएगी। और आपको पता है कि स्टील में जब फायर रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम आती है स्टील में हीट होने लगता है, और फिर आप देखोगे राम राम सत्य है, क्यों, क्योंकि भाई फायर रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम। तो फायर रेजिस्टेंस के कारण हमको इसको बहुत मैं आपको बताऊँ तो अमेरिकन कोड जो है, अमेरिकन कोड में हर एक स्टेप पे फायर रेजिस्टेंस के बारे में डिस्कस किया गया हुआ है, पता नहीं क्यों इंडियन कोड में इतना ज़्यादा नहीं डिस्कस किया, क्योंकि ये कवर वगैरह के बारे में ज़्यादा डिस्कस किया, फायर रेजिस्टेंस के बारे में इतना कुछ नहीं है जो मैंने रिसर्च किया है। तो ये भी अच्छा एग्जाम्पल है। इसके बाद लास्ट एक बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी होती है जो आपको याद ही रखना है, थर्मल एक्सपेंशन। अब बोलोगे सर ये क्या होता है, भाई थर्मल एक्सपेंशन देखा होगा आपने, एक बड़ी सी बाउंड्री है और बाउंड्री में बीच बीच में गैप छोड़ दिया है। आप रोड पे जाते हो हाईवे पे, बीच में आपके पास एक गैप है रोड पे, स्टील लगा दिया है और गैपिंग छोड़ दिया, वो क्या है, जब टेम्परेचर वेरी करता है तो क्या करता है, वो श्रिंक होने लगता है। रेलवे की पटरी में आपने क्लास सिक्स में पढ़ा होगा साइंस बुक में, क्या रेलवे की पटरी के बीच को बीच में काट दिया जाता है, क्यों, जिससे कि उसमें अगर हीट हो तो वो इंडस्ट्रेस में ले तो बकलिंग ना आए, ठीक है। इसी को तो थर्मल एक्सपेंशन बोलते हैं भाई, थर्मल एक्सपेंशन याद कर लो अच्छे से, थर्मल एक्सपेंशन। ये थी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज अबाउट कंक्रीट, अबाउट लाइक कंक्रीट प्लास्टिक स्टेट एंड हार्डनेस स्टेट। थोड़ा सा और मैं डिस्कस करूँगा, थोड़ा वीडियो बड़ा बन रहा है क्योंकि इस टॉपिक बहुत है, लेकिन मैं मटेरियल को इसी टॉपिक्स में श्रिंक करना चाहता हूँ। मीन्स देखो यार IAS कोड, ठीक है, दूसरा आपसे लाइक भी स्ट्रक्चर बिहेवियर के बारे में, मतलब मैनुअल डिज़ाइन, डिफ्लेक्शन, SFDBMD, स्ट्रक्चर डी, इसको हम क्या बोलते हो, मैं स्ट्रक्चर बिहेवियर क्या करते हो, शियर फोर्स मतलब क्या है, बिहेवियर तो पढ़ते हो ना यार, बेंडिंग मोमेंट क्या है, फ्लेक्चर फेलियर ना हो बिहेवियर है, ठीक है। मैनुअल डिज़ाइन क्यों करते हो, मैनुअल डिज़ाइन से हम चेक करते हैं कि अगर क्रैक हो गया, लाइक अगर स्ट्रक्चर फेल हो गया इसको चेक करते हैं, तो यही तो मैनुअल डिज़ाइन हो गई। तो ये भी आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। अब जो मेरे दिमाग में बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि कंक्रीट तो आपको पता है, लेकिन कंक्रीट का टाइप पता है क्या भाई, नहीं बताया ना, तो प्लीज़ कंक्रीट के टाइप ही पता कर लो। क्यों, कंक्रीट के टाइप पूछ लेंगे आपसे, कैसे बोल देंगे भाई RCC क्या होता है, आप बोलोगे रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, सबको पता है, ठीक है, उसका यूनिट वेट कितना होता है, 25 होता है, सबको पता है। बट अगर आपसे PCC पूछ लिया तो आप लोग ये क्या होता है, PCC क्या होता है, प्लेन सीमेंट कंक्रीट, क्या होता है, प्लेन सीमेंट कंक्रीट। और क्या पूछ सकते हैं आपसे, पूछा कभी, सोचा आपने कंक्रीट की और कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, एरिएटेड कंक्रीट का नाम सुना आपने, सॉरी यार प्रॉपर्टी नहीं है, टाइप्स है, एरिएटेड कंक्रीट के बारे में आपने सुना है, नहीं, स्पंज कंक्रीट देखा है क्या, जो उसमें ऐसे लाइक स्पंज जैसे मधुमक्खी का छत्ता जैसा बन जाता है, वो क्या कैसे बनता है, उसमें पंप के थ्रू एयर कंटेंट डालते हैं, क्या डालते हैं, एयर कंटेंट, तो वो क्या हो जाता है, उसको बोलते हैं एरिएटेड कंक्रीट, क्या बोलते हैं, एरिएटेड कंक्रीट, अदरवाइज सिल्योर कंक्रीट भी बोलते हैं उसको। आपसे क्या बनाएगा, लाइक इंटरव्यूअर को तो बेवकूफ़ बनाना है, तो आपसे क्या बोलेगा, सेल्योर कंक्रीट क्या होता है, आप बोलोगे सर मैंने तो एरेटेड पढ़ा था, भाई दोनों एक ही है, जैसे लाइव लोड और इम्पोज लोड एक ही है ना, वैसे एरेटेड और सेल्योर। तो आप प्लीज इसके बारे में भी थोड़ा सा अच्छे से स्टडी कर लेना, वैसे आप अगर इसके नाम भी जानते टाइप्स तो भी आपके लिए इनफ है, लेकिन अच्छे से इसको आप पढ़ते रहना। या थोड़ा सा ना आप लोग शेयर करो ना मेरे पास, मतलब बहुत कुछ है बताने के लिए, तो जब आप लोग के व्यूज़ आते हैं ना तो मुझे बड़ा मज़ा आता है कि और नए नए टॉपिक्स आपसे के साथ शेयर किया जाए। मैं खुद भी लाइक प्रिपरेशन कर रहा हूँ और मैंने भी ढेर सारे एग्जाम दिए और अभी कॉर्पोरेट में मैं ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहा हूँ, लेकिन मेरा मन है और भी बहुत कुछ आपको देने का। अब मैं एक दूसरे लाइक कंक्रीट के टाइप पर चलता हूँ, वैक्यूम कंक्रीट आपने सुना है, वैक्यूम कंक्रीट, भाई वैक्यूम कंक्रीट क्या होता है, आपने रोड पर देखा है, रोड पर RCC की रोड बन रही है, कौन सी कंक्रीट है, RCC है क्या वो, मैंने बोला ना RCC के कंक्रीट, हाँ जी RCC है, नहीं जी वैक्यूम कंक्रीट है, डिफरेंस क्या है भाई RCC और वैक्यूम कंक्रीट में, तो वैक्यूम कंक्रीट में एयर के कंटेंट को बाहर निकाल दिया जाता है वैक्यूम के थ्रू, क्यों निकाल दिया जाता है, जैसे उसकी स्ट्रेंथ जल्दी आ जाए,
अगर उसकी स्ट्रेंथ जल्दी नहीं आएगी तो आपको पता है क्या होगा, अगर आप दिल्ली में रहते हो और आपने एक दिन रख दिया, दो दिन रख दिया सूखने के लिए, ट्रैफिक पूरा का पूरा दिल्ली हिल जाएगा। आपको जल्दी से स्ट्रेंथ चाहिए, तो इसके लिए क्या करते हैं, एयर कंटेंट को बाहर निकाल लेते हैं, तो 15-20% स्ट्रेंथ ज़्यादा और जल्दी मिल जाती है। तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, वैक्यूम कंक्रीट बोलते हैं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आजकल आपने देखा होगा एक स्वच्छता अभियान, तो स्वच्छता अभियान में क्या कर रहे हैं, जो पोल्यूशन है उनको रिमूव करने का काम किया जा रहा है। तो एक टाइप का कंक्रीट बड़ा इंपॉर्टेंट आ चुका है, क्या, सॉडस्ट कंक्रीट। सॉडस्ट कंक्रीट क्या होता है, आपने जो कूड़े कूड़े फेंके हैं ना, उनको कंक्रीट के साथ मिक्स किया, ठीक है, मिक्स करने के बाद ब्लॉक बनाया, तो उसको हम लोग बोलते हैं सॉडस्ट कंक्रीट। तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है, तो आप थोड़ा सा सॉडस्ट कंक्रीट के बारे में भी पढ़ के जाइए। दूसरा एक और बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइम कंक्रीट, जिसमें लाइम पार्टिकल, लाइम पता है ना आपको, चूना सुना होगा, CaO, उसी को मिला के हम लोग क्या बना देते हैं, लाइम कंक्रीट। लोग बोलते हैं क्या लाइट वेट कंक्रीट है भाई, तो लाइट वेट क्यों है, क्योंकि वो लाइम है, हल्का है, चूना है, तो उसको आप चीप, और देखा होगा पार्क में अच्छे अच्छे रोड बना देते हैं, तो क्या है, लाइम कंक्रीट है। फ्लाईएस कंक्रीट सुना है क्या आपने, फ्लाईएस कंक्रीट ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका होगा। आपने रेल पेट्रोल टंकी पे जाते हो ना, पेट्रोल टंकी पर आपने कहीं पूछा वो कौन सा है, वो लोग कंक्रीट यूज़ करते हैं, वो फ्लाईएस कंक्रीट है, क्या है वो, फ्लाईएस कंक्रीट है। तो थोड़ा सा इसके बारे में कि ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, आप देख लो कि इसके परसेंटेज कितना यूज़ करते हैं, 20% से ज़्यादा नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है, 20% से ज़्यादा नहीं यूज़ कर सकते हो, क्यों, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ खराब हो जाती है। फ्लाईएस आपने सुना होगा पेमेंट में यूज़ करते हैं 20% पैसे को रिमूव करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी आप कंक्रीट के बारे में पढ़ के जाओ। तो आप बताओ मुझे पार्ट 4 भी बनाना है क्या, क्योंकि मेरे पास मटेरियल अभी भी बहुत ज़्यादा मटेरियल के बारे में बताने को है, क्योंकि और भी बहुत सी चीज़ें मटेरियल के बारे में आपसे पूछ सकते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ मिक्स प्रोपोर्शन जो है M20 के 5 के बाद M30 के जो बनाते हैं कैसे बनाते हैं, इसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा ना यार। जो एसिलेटर और रिटार्डर सुनते हो ना आप, रिटार्डर क्या, कैल्शियम क्लोराइड, ये क्या होते हैं और इनका काम क्या होता है एसिलेटर और रिटार्डर का, थोड़ा सा डीप में बताना चाहता हूँ। फाइनल सेटिंग टाइम, कौन से सीमेंट की कितनी होती है, सीमेंट के टाइप कौन कौन से हैं, ये मेरे पास अभी बचा हुआ मटेरियल। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसमें नीचे कमेंट करिएगा, और फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं उसके बारे में आपसे ज़रूर बात करूँगा और ज़रूर डिस्कस करूँगा। बहुत ही मज़ा आ रहा है मुझे, क्योंकि आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से शेयर और सब्सक्राइब भी कर रहे हो, ठीक है, मैं ये नहीं कहता आप सब्सक्राइब करो, लेकिन अगर आपको अच्छा लगता है तो आप डेली कोशिश करोगी, मेरा 8 o'clock पे मॉर्निंग में डेली आपके पास एक वीडियो मिलता है, सो प्लीज़ उसको वॉच करिए। और जो भी आपको फीडबैक आपका है नीचे कमेंट में फीडबैक यार जरूर देकर जाया करो, पता है कि उससे बड़ी स्ट्रेंथ होती है, ठीक है, जो भी देते हैं मैं उनके टॉपिक्स बनाता हूँ, मुझे बहुत मज़ा आता है। सो प्लीज़ मुझे 2-3 मेरे अपकमिंग टॉपिक हैं, जैसे कि मैं एक टॉपिक मेरा डायनेमिक एनालिसिस है, एक टॉपिक है फैब्रिकेशन और रिएक्शन ड्राइंग, ये सब टॉपिक मैं कहाँ से लेके आया, ये सब टॉपिक आपके कमेंट से लेके आया भाई, और ये जो टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये भी आपके कमेंट से लेके आया, सो प्लीज़ कमेंट करिए, सो दैट कि मैं अच्छा से अच्छा वीडियो बना सकूँ आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दे सकूँ। और मेरे वीडियोस को देख के आपको मज़ा आता है कि नहीं, आप बताओ मुझे कुछ इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है क्या, यार आप मेरे भाई बहन हो, ठीक है, तो अगर आप अच्छे से अगर बताओगे तभी मैं इसको इंप्रूव करके और अच्छे से जा सकता हूँ और अच्छे तरीके से आपको कंटेंट दे सकता हूँ। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है, सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, होप यू लाइक दिस गाइस, चलते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट।